हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड आज मैं आपको बताऊंगा दैट व्हाई देयर इज़ अ हिसिंग लाइक साउंड व्हेन ब्रेक्स आर अप्लाइड इन हैवी व्हीकल्स लाइक बसेज एंड ट्रक्स। सो गाइस, होता बेसिकली ये है कि इन हैवी व्हीकल्स लाइक बसेज एंड ट्रक्स इनमें न्यूमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम यूज़ किया जाता है, जिसको हम लोग एयर ब्रेकिंग सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। सो गाइस, इन व्हीकल्स में इंजन के पास में एक ऑनबोर्ड कंप्रेसर होता है जो एयर को कंप्रेस करके एयर टैंक्स में फिल करता है, और जब ब्रेक्स अप्लाई किए जाते हैं तो वही एयर टैंक से ब्रेक चैम्बर्स में पंप कर दी जाती है। और उसके बाद जब ब्रेक्स रिलीज़ किए जाते हैं तो वही कंप्रेस्ड एयर नैरो ट्यूबिंग्स के थ्रू निकल कर इन्वायरमेंट में मिल जाती है, और तब हमें इस तरह का साउंड सुनने को मिल जाता है। सो गाइस, वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में। टिल देन, बाय बाय।